बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम ईसानुल हक है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपने जो चौखाटें लगानी होती हैं, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो पहले से डिसाइड कर लेती हैं ग्रे स्ट्रक्चर में कि चौखाटें कौन सी लगानी हैं। पहले कुछ लोग डिसाइड कर लेते हैं कि हमने वुड वर्क का ज़्यादा काम करवाना है, हमने वुड की चौखाटें लगानी है। तो आए आपको दिखाते हैं, ये वुड की चौखाटें बनी हुई, यहाँ से दिखाएँ आप। ठीक है, यहाँ से ये वुड के चौखाटे हैं। यहाँ पे हम इसमें मटेरियल भरेंगे, इसको बंद करेंगे। इस तरह ये तरीका होता है इसका। ठीक है, इधर आ जाएं, यहाँ पे दिखाएं ये वाली। ठीक है, ये जो वुड इस्तेमाल की गई है टॉप पे दिखाएं। ठीक है, ये जो वुड इस्तेमाल की है, येलो पैन लकड़ी इस्तेमाल की गई है इसमें। इसमें सारे दरवाजे सेमी सॉलिड होंगे। ठीक है, आ जाएं इधर। ऊपर सीलिंग भी दिखाएं, सीलिंग का काम भी हो रहा है बहुत ज़बरदस्त। ठीक है, ये हमारा 10 मरले का प्रोजेक्ट है जिसमें हम कंप्लीट फिनिश दे रहे हैं। यहाँ पे ये देखें। ठीक है, यहाँ पे दिखाएं। तो अगर आप ए प्लस क्वालिटी कंस्ट्रक्शन की सर्विस चाह रही हैं, आप चाह रहे हैं कि हम विद फिनिश करवाएं, ग्रे प्लस फिनिश। अगर आपका ग्रे कंप्लीट हो गया है, फिनिश की तरफ जाना चाह रहे हैं, तो हमारी कंपनी पूरे लाहौर में ए प्लस क्वालिटी कंस्ट्रक्शन की सर्विस दे रही है, जिसमें दरवाजे सारे सेमी सॉलिड होंगे। लोहे मेन जो दरवाज़ा होगा वो सॉलिड होगा, और लाख दाना पॉलिश, सबसे टॉप क्वालिटी की हम पॉलिश करके देंगे। तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। वीडियो शेयर की ज़्यादा शेयर करें, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह निगहबान।